Assalamu alaikum. In this part of the video, we are discussing how to multiply the two matrix. In the last video, we have discussed how to find the inverse of a matrix. And in this part, we are discussing how to multiply the two matrix. So in matrix multiplication, the first step is to identify either the two matrix are possible for multiplication or not. For example, when two matrix are possible for multiplication. Two matrix are possible for multiplication if the column of first matrix means the matrix which is in the left, the column of first matrix is equal to rows of the second matrix. Means first ke column means the matrix which is in the left uske column, or the matrix which is in the right uske row. Jaise for example A or B two matrix hain, ye multiply ho rahe hain, A multiply by B, there isn't any sign, it means they are multiplying. So what you will have to do, you have to check the column of matrix A and the rows of matrix B. If they are equal, the column of matrix A and the rows of matrix B, if they are equal, then multiplication is possible. पहले तो हमने identify करना है इधर तो multiplication is possible or not. ठीक है, तो इससे हमें identify होगा कि multiplication possible है या नहीं है. क्या करेंगे आप, first के column और second की rows, if they are equal, then multiplication is possible. तो ये हो गया हमारे पास how to identify whether the two matrix are possible for multiplication or not. अब हम multiply करना सीखते हैं कि मल्टीप्लाई कैसे होगा. जैसे फॉर एग्जांपल एक मैट्रिक्स है, उसके एलिमेंट है 2, 3, -1, 4, 0, 1. ये मैट्रिक्स ए है. मैट्रिक्स बी आपके पास 3, -1, 0, 1. ये मैट्रिक्स बी है आपके पास. ठीक है, नाउ एग्जामिनर इज आस्किंग यू आइडेंटिफाई एदर मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन ए बी और बी ए इज पॉसिबल और नॉट. पहले तो हमने आइडेंटिफाई करना है कि ए बी और बी ए फाइंड आउट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, इसकी मल्टीप्लीकेशन हो सकती है कि नहीं हो सकती. लेट्स से व्हाट आई टोल्ड यू, द कॉलम ऑफ द फर्स्ट मैट्रिक्स, इसके कॉलम एंड द रोज ऑफ द सेकंड मैट्रिक्स, इसके रोज. इसके कॉलम कितने हैं, ए के. मैट्रिक्स ए हैविंग कॉलम नंबर 1, कॉलम नंबर 2. Matrix A having two column, and how many rows in matrix B? 1 and 2. Matrix B is having two rows. So first ke column aur second ki row equal hai. It means ye dono multiply ho sakte hain. It means if A B is possible for multiplication. Now check B A. First ke column, B ke column kitne hai? Column number 1, column number 2. There are two column. Second ki rows, iski rows kitni hai? 1, 2, 3 rows. So they are not equal. First के column और second की row equal नहीं है BA में. So it means AB is possible but BA is not possible. तो इससे एक और बात जाहिर होती है कि matrix multiplication is not commutative. जैसे हम दो numbers को multiply करते हैं, 2, 3 are 6, 3, 2 are 6. Numbers multiplication is commutative. अगर numbers आगे पीछे हो जाएं तो कोई फर्क नहीं पड़ता answers में. आंसर में लेकिन बट इफ मैट्रिक्स को अगर हम रिप्लेस कर दें, इफ वी रिप्लेस द मैट्रिक्स, जैसे ए बी की जगह बी ए कर दें, सो इट मींस दे आर दे गिव द डिफरेंट आंसर्स. तो दे आर नॉट कम्यूटेटिव विद रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लीकेशन. तो मल्टीप्लीकेशन में ऑर्डर मैटर करता है. अगर ए बी है सो यू हैव टू राइट मैट्रिक्स ए फर्स्ट एंड देन बी, बिकॉज इसके अंदर अगर ए बी की जगह बी ए कर देंगे तो इट गिव्स द डिफरेंट आंसर. ठीक है, सो दे आर नॉट कम्यूटेटिव. ये बात आप लोगों ने जहन में रखनी है. नाउ अब ए बी पॉसिबल है तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं. मल्टीप्लीकेशन कैसे होगी, बी ए इज नॉट पॉसिबल नॉट इक्वल, तो इस पर लिख देंगे आप नॉट पॉसिबल. हमारे पास है ए बी पॉसिबल है, ए बी को हम मल्टीप्लाई करते हैं. ए बी पहले ए है तो मैट्रिक्स ए लिख देते हैं. ए मैट्रिक्स है 2, 3, -1, 4, 0, 1. दिस इज मैट्रिक्स ए. मैट्रिक्स बी है हमारे पास, मैट्रिक्स बी है, उसके बाद मैट्रिक्स बी 3
माइनस वन जीरो वन, ठीक है। अच्छा जी, इसकी मल्टीप्लीकेशन में क्या होगा आपके पास, फर्स्ट रो विल मल्टीप्लाई बाय दी फर्स्ट कॉलम, देन फर्स्ट रो विल मल्टीप्लाई बाय दी सेकेंड कॉलम, ठीक है। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, पहले फर्स्ट रो तमाम कॉलम से मल्टीप्लाई होगी, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, अगर थर्ड कॉलम होता तो फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, ओके। तो पहले फर्स्ट रो सारे कॉलम से मल्टीप्लाई होगी, जैसे अब मल्टीप्लीकेशन होगी कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे ए बी है और यहाँ पे सी डी है, ये जरूरी है कि जितने यहाँ पे रो में नंबर होंगे उतने कॉलम में नंबर होंगे, वही चीज ये यहाँ पे मैंने बताई है। तो फर्स्ट नंबर विल मल्टीप्लाई बाय द फर्स्ट नंबर एंड सेकंड नंबर विल मल्टीप्लाई बाय द सेकंड नंबर, दिस इज कॉल्ड वन मल्टीप्लीकेशन, जैसे ए सी से मल्टीप्लाई होगा और बी डी से मल्टीप्लाई होगा, ये एक आंसर कहलाता है। दिस इज कॉल्ड फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम और सेकंड रो फर्स्ट कॉलम, जो भी आप मल्टीप्लाई करो पूरा एक आंसर ये होगा, ठीक है। नाउ टू थ्री थ्री जीरो, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो पहले नंबर से टू थ्री से सिक्स, दूसरे नंबर से थ्री जीरो से जीरो, ओके। ये हो गया फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, उसके बाद फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, पहले नंबर से टू इंटू माइनस वन माइनस टू, दूसरा नंबर से थ्री इंटू वन थ्री, फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, पहले नंबर से टू इंटू माइनस वन, डिफरेंट साइन विल गिव्स द नेगेटिव आंसर, डिफरेंट साइन विल गिव्स द नेगेटिव आंसर इन मल्टीप्लीकेशन एंड सेम साइन गिव्स द पॉजिटिव आंसर इन मल्टीप्लीकेशन, ओके। नाउ फर्स्ट रो दोनों कॉलम से हो गई, नाउ सिमिलरली सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, माइनस वन पहले नंबर से माइनस वन इंटू थ्री माइनस थ्री, दूसरे नंबर से फोर इंटू जीरो जीरो। नाउ सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, माइनस वन इंटू माइनस वन प्लस वन, सेम साइन गिव्स पॉजिटिव आंसर, सेकेंड नंबर से फोर इंटू वन प्लस फोर, ये हो गया। सेकेंड रो भी दोनों कॉलम से मल्टीप्लाई हो गई, नाउ थर्ड रो दोनों कॉलम से मल्टीप्लाई होगी, जीरो इंटू थ्री जीरो पहले नंबर से, वन इंटू जीरो जीरो दूसरे नंबर से, ये हो गया थर्ड रो फर्स्ट कॉलम। नाउ सिमिलरली थर्ड रो सेकेंड कॉलम, जीरो इंटू माइनस वन जीरो, वन इंटू वन वन, तो ये आपका आंसर आ गया ए बी का, सिक्स प्लस जीरो सिक्स, थ्री माइनस टू वन, माइनस थ्री प्लस जीरो माइनस थ्री, फोर प्लस वन फाइव, जीरो और वन, दिस इज कॉल्ड ए बी, ओके। नाउ इसकी मैं एक और एग्जांपल देता हूं ताकि आपको आप लोगों को इसका फर्दर क्लियर हो जाए, इसका और भी एक और तरीका भी बता दूं जिसके थ्रू आप इसके डायरेक्ट रिजल्टेड वेक्टर भी फाइंड आउट कर सकते हैं, कि मल्टीप्लीकेशन करने से पहले ही आप लोगों को पता हो कि इसका आंसर किस ऑर्डर का आएगा। लेट्स सी, फॉर एग्जांपल हमारे पास पी एक मैट्रिक्स है, माइनस वन टू थ्री जीरो, माइनस वन टू जीरो वन, और क्यू एक मैट्रिक्स है, थ्री माइनस वन टू वन, और इसको बढ़ा देता हूँ मैं, ये पी मैट्रिक्स हो गया और वो क्यू मैट्रिक्स, ठीक है। एग्जामिनर इज आस्किंग यू टू फाइंड पी क्यू, टू फाइंड पी क्यू। अब मैट्रिक्स पी का ऑर्डर क्या है हमारे पास, ए वन रो थ्री कॉलम, वन रो थ्री कॉलम, तो इसके कॉलम है थ्री। मैट्रिक्स क्यू का ऑर्डर क्या है हमारे पास, थ्री रोज टू कॉलम, थ्री बाई टू, इसका ऑर्डर था वन बाय थ्री, इसका ऑर्डर था क्यू का थ्री बाय टू। तो हमें जैसे कि हमने डिस्कस किया कि फर्स्ट के कॉलम और सेकंड की रो अगर ये इक्वल है, इट मींस मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है, इट मींस मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल है, तो पॉसिबल है मल्टीप्लीकेशन, दे आर इक्वल फर्स्ट के कॉलम और सेकंड की रो। अच्छा, अब रिजल्टेंट मैट्रिक्स का ऑर्डर क्या होगा, ऑर्डर ऑफ रिजल्टेंट मैट्रिक्स हम डायरेक्टली यहां से आइडेंटिफाई कर लेंगे, ये आपने चेक किया फर्स्ट के कॉलम और सेकंड की रो, इफ दे आर इक्वल तो मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन हो सकती है। जो बाकी बचता है, जैसे ये वन बचा और ये टू बचा, तो रिजल्टेंट का जो ऑर्डर होगा वो होगा वन बाय टू, जो आंसर आएगा उसका ऑर्डर क्या होगा, एक रो होगी और दो कॉलम होंगे, मतलब
उसका ऑर्डर कैसा होगा, एक रो दो कॉलम, मतलब मींस उसका ऑर्डर होगा कुछ इस तरह से, एक रो दो कॉलम, वन वन वन, जो इसकी मल्टीप्लीकेशन होगी उसका आंसर ये होगा, इस तरह से होगा। लेट्स से इतना पी क्यू, तो पहले पी लिखते हैं, पी मैट्रिक्स है 2-1 0 और क्यू मैट्रिक्स है 3-1 2-1 0 3। नाउ फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, जैसे मैंने बताया था अगर तीन नंबर है यहाँ भी तीन नंबर होगा, एक्स वाई जी क्यू, क्योंकि पहला पहले से मल्टीप्लाई होगा, दूसरा दूसरे से मल्टीप्लाई होगा और तीसरा तीसरे से, सी राइट। ओके अच्छा जी, तो इसी तरह से अगर यहाँ तीन नंबर है तो यहाँ भी तीन नंबर होना लाजमी है, क्योंकि फर्स्ट नंबर फर्स्ट से मल्टीप्लाई होगा 2-3 6, सेकंड नंबर सेकंड से मल्टीप्लाई होगा -1 2-2, तीसरा नंबर तीसरे से मल्टीप्लाई होगा 0 0 0, हो गया फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम। नाउ सिमिलरली फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, यहाँ से भी आप देख सकते हैं 1 1 मतलब फर्स्ट रो विल मल्टीप्लाई बाय फर्स्ट कॉलम, 1 2 मींस फर्स्ट रो विल मल्टीप्लाई बाय सेकंड कॉलम, फर्स्ट रो मल्टीप्लाई बाय सेकंड कॉलम, 2-1 पहला नंबर -2 दूसरा नंबर दूसरा नंबर, -1 1 -1 तीसरा नंबर तीसरा नंबर, 0 3 0, तो इसका आंसर है 6-2 4, -2 -1 -3। ओके सो दिस इज अबाउट द मल्टीप्लीकेशन, दिस इज अबाउट द मल्टीप्लीकेशन के हाउ टू मल्टीप्लाई द टू मैट्रिक्स। नाउ आई एम गिविंग यू वन क्वेश्चन, आपने इसका रिजल्ट निकाल के मुझे कमेंट में बताना है कि ए बी इज नॉट इक्वल टू बी ए, आपने ये शो करना है, मैट्रिक्स ए आपके पास है फॉर एग्जाम्पल -1 3 0 1 और मैट्रिक्स बी आपके पास है 2 1 3 4, ये ए बी, आपने ए बी और बी ए दोनों निकालना है और ये शो करना है कि इन दोनों के आंसर इक्वल नहीं होते, दे आर नॉट इक्वल। तो इससे आपको अंदाजा होगा कि मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन में ऑर्डर मैटर करता है, अगर ए बी लिखा है तो यू हैव टू राइट ए फर्स्ट एंड देन बी, अगर बी ए लिखा है तो यू हैव टू राइट बी फर्स्ट देन ए। दिस इज योर होमवर्क, आपने इसका इस पर कमेंट जरूर करना है, और जिन बच्चों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज गो थ्रू इट, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें। थैंक यू वेरी मच, अस्सलाम वालेकुम।